तो हेलो गाइज नमस्कार। तो गाइज हमारे चैनल पे आप जो नए हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को टच करना, क्योंकि आने वाला वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइज देखिए मेरे पास आई है स्प्लेंडर प्लस BS6 वाली वेरिएंट। तो गाइज देखिए स्प्लेंडर प्लस BS6 में जो टाइमिंग चेंज साउंड कैसे आते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता था। इस तरह साउंड आए तो आपको क्या करना है, उसका जो टाइमिंग चेंज सेट है वो चेंज कर देना। तो देखिए मैं गाड़ी स्टार्ट करके दिखा देता हूँ।